मेरे पास ये रेड वाली जेली है और मेरे पास ये ग्रीन वाली जेली है। मेरे पास ये पाउडर है। हाँ, तुम्हारे पास तो पाउडर है, गरीब कहीं की। तुम्हारे पास तो मेरी जैसी जेली नहीं है, तुम गरीब ही रहोगी। अब जाओ यहाँ से। मुझे उस लड़की ने गरीब कहकर बेइज्जती की। मैं उसे अब एक अद्भुत जेली बनाकर बताऊंगी। एक बर्तन ले लेती हूँ, अब इसमें पाउडर डाल देती हूँ, अब इसमें लाल कलर डाल देती हूँ, अब इसमें पानी डाल देती हूँ, अब इसे गैस पर अच्छे से पका देती हूँ। ए बुढ़िया, तू कितनी भी मेहनत कर ले, कोई भी तेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा। सब तुम्हारी तरह बुरे नहीं होते, दुनिया में अच्छे लोग भी होते हैं। दोस्तों, मैं गरीब हूँ।